अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट इंडियन ओशन। नंबर 1, यह महासागर क्षेत्रफल और विस्तार की दृष्टि से धरती का तीसरा सबसे बड़ा महासागर है। नंबर 2, भारत महासागर को एक युवा महासागर माना जाता है जिसने मात्र 3.6 करोड़ वर्ष पहले ही अपना वर्तमान रूप ग्रहण किया है। नंबर 3 जानने से पहले अगर आप हनुमान जी के शिष्य भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नंबर 3, हर साल यह अनुमान लगाया जाता है कि भारत महासागर लगभग 20 सेंटीमीटर चौड़ा हो जा रहा है।